मेरे प्यारे दोस्तों, सत्ययोग समग्र चिकित्सा अनुसंधान केंद्र सैनिक कॉलोनी जम्मू से मैं अदिति बोल रही हूँ। आज हम प्रकृति ध्यान करेंगे। आराम से बैठें और रीढ़ सीधी रखें, कंधे ढीले छोड़ दें और शरीर को ढीला कर दें। फोन या अन्य उपकरणों की आवाज बंद कर दें ताकि ध्यान भंग ना हो। कुछ गहरी सांसें लें, आंखें स्क्रीन पर टिकाएं और दृश्य में प्रकृति के सभी पहलुओं पर ध्यान दें। दृश्य में पेड़ों के आकार, पत्तियों के रंग, पानी का बहना, उसकी चमक, पहाड़ों की ऊंचाई जैसे विवरणों पर ध्यान दें। धीरे धीरे सांस लेते रहें और हर सांस के साथ दृश्यों को देखते जाएं। साथ ही साथ अपना ध्यान वीडियो में चल रहे पृष्ठभूमि संगीत पर भी रखें। संगीत के छोटे छोटे विवरणों पर ध्यान दें, जैसे लय और उसमें उतार चढ़ाव। सांस को संगीत की लय से मिलता हुआ महसूस करें और संगीत की वाइब्रेशंस को शरीर के साथ एक होता हुआ महसूस करें। जब भी मन भटके तो खुद को ना डांटे, बस ध्यान वापस वीडियो के दृश्य और संगीत पर ले आए। आंखों से दृश्य पर ध्यान केंद्रित रखें और कानों से संगीत पर। अपने दिल और दिमाग को शांत होने दें, जैसे आप उसी प्रकृति का ही हिस्सा हो। मेडिटेशन पूरा होने पर गहरी सांस लेकर आंखें खोलें और खुद में हल्कापन, शांति और तरोताजगी महसूस करें। तो आइए शुरू करते हैं।